आज हम चेक कर रहे हैं कार का फ्यूल इंजेक्टर। इस टेस्ट में हमने इंजेक्टर के साथ एक पाइप लगाया है ताकि स्प्रे पैटर्न क्लियर नजर आए। जब इंजेक्टर सही काम करता है तो फ्यूल एक फाइन मिस्ट की तरह स्प्रे होता है, बिल्कुल फॉग जैसा। अगर स्प्रे सीधा धर की तरह आए या टूट टूट कर आए तो समझ जाओ इंजेक्टर वीक या चोक है। अब यहाँ देख सकते हैं स्प्रे का पैटर्न कोन शेप में होना चाहिए। अगर फ्यूल लीक करे या ड्रिप करे तो इंजेक्टर प्रॉपर्ली सील नहीं कर रहा। अगर इंजेक्टर सही स्प्रे ना करे तो इंजन मिसफायर करेगा, फ्यूल एवरेज कम होगी, पिकअप वीक हो जाएगा। इसलिए इंजेक्टर क्लीनिंग या रिप्लेसमेंट बहुत ज़रूरी होती है। ऐसी ही ऑटोमोटिव वीडियोस के लिए ऑटोपल्स पीके को सब्सक्राइब, लाइक, फॉलो करें।